जब बंदा कमाता है ना, बंदा सोचता है मैं सब कुछ अपने परिवार के लिए करूँ, अपनी बीवी के लिए। बंदी कमाती है ना तो वो सोचती है अब तो मैं एम्पावर्ड हूँ, अब मैं किसी के सामने झुक के क्यों रहूं। बंदा कमाने के बाद ये नहीं सोचता मुकुल भाई यार, ये है ना, बहुत ये बंदी सोचती है। सही बोल रहे हैं। बंदी सोचती है मैं एम्पावर्ड हो गई हूं तो मुझे किसी की जरूरत क्यों है, मैं क्यों किसी के सामने झुक के रहूं। बंदी कमाए 50,000 रुपए और बंदा कमा रहा है 20,000 रुपए, कर ले बंदी शादी, मान ही नहीं सकता मैं। नहीं करेगी, नहीं करेगी। बंदा देखती भी अपने से ऊपर का बंदा।